राजेंद्र जी चलिए। खाली हटा दो जी अगर बोल तो कम पानी ना घुसी आई तो पानी लगी हो मेहनत है हो घर के है पर चलो देखे को बेटा है ना ना छोट
करना सीधा डोके कहता है सीधा डोका होने उस करेगा ओए होने उठ करना और सलेंसर दिन पानी पूछ गए बोली तू ना बोलिए ना हम बानी हाँ बोलो आगे यार तो बात हो गए यार बनाना भी हो गई उनका लात पुगत है नहीं क्या दोनों जाओ गिर दोनों लात पुगत नहीं का उनका देख देख भाई हमें चाहिए था लात तो सबसे पहले चाहिए लो उमें यार बरियार गाड़ी चाहिए था भाई 220 ले तो भाई गिराई ना पूरा ये हो जाए गिराई तो नीचे पानी छोड़ लगा पानी आगला पिछले